अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चिकन जलफ्रेजी की रेसिपी। उसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आपके सामने है। ये मैंने एक अंडा लिया है और इसको बीट करके इसमें नमक डाल दिया है। इसको हम सिंपली फ्राई कर लेंगे। उसके बाद मैंने बोनलेस चिकन लिया है। वेजिटेबल्स में मैंने ये कैप्सिकम लिया है और इनको ऐसे कट कर लिया है। ऑनियन क्यूब में कट कर लिया है और ये एक टमाटर है। ये टोमेटो पेस्ट बनाया है। केचप 5 टेबल स्पून, लहसुन अदरक का पेस्ट और स्पाइसेस में है कोरिएंडर पाउडर, क्यूमिन पाउडर, रेड चिली पाउडर, टर्मरिक पाउडर और ये सॉल्ट अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। सोया सॉस 1 टेबल स्पून यूज़ होगी इसमें। ये मैंने ऑयल डाल दिया इसमें 2 टेबल स्पून। अब इसमें मैं ऑमलेट फ्राई कर लूँगी। ये इस तरह से इसको फ्राई कर लेना, ज़्यादा इसके ऊपर कलर नहीं आने देना। अब मैंने इसमें 5 टेबल स्पून ऑयल ऐड कर दिया है और ये वेजिटेबल्स जो हैं इसको हम थोड़ा सा लाइट फ्राई कर लेंगे। ये जो एक टमाटर की मैंने स्लाइसेस किए हैं इसको एंड पे डालूंगी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। साथ में इसके अंदर ये बोनलेस चिकन ऐड कर देंगे। जब ये सारा चिकन फ्राई हो जाएगा उसके बाद हम इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे। ये देखिए अब ये लाइट सा फ्राई हो चुका। फ्लेम को लो कर देंगे। सो नाउ टाइम टू ऐड सम स्पाइसेस। हाफ टेबल स्पून इसमें जाएगी हल्दी, 1 टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर, 1 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, 1 टेबल स्पून ब्लैक पेपर पाउडर और ये जो ज़ीरा पाउडर है इसको हम एंड में डालेंगे।
ये 1 टीस्पून इसमें मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। बाकी मैं बाद में चेक करके ऐड कर लूँगी, आप भी अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें ऐड कर लें। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी ये टोमेटो पेस्ट। और इसको 5 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 टीस्पून सोया सॉस, हाफ स्पून और ऐड कर देंगे। 5 टेबलस्पून केचप, ये वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। एग भी ऐड कर दिए, इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब इसमें क्यूमिन पाउडर, ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लें और मज़ीद 2 मिनट तक इसको दम कवर करके दम पे रख दें। ये मज़ेदार सी चिकन जलपेज़ी की रेसिपी रेडी है, आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत सिंपल सी और जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। थैंक यू सो मच।